श्री परमात्मने नमः। आप समस्त दर्शकों का पुनः एक बार फिर से हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आइए आज स्वयं की सुरक्षा और कल्याण हेतु श्री भैरव ध्यानम का पाठ करते हैं। यह ध्यान भैरव के श्री बटुक भैरव स्वरूप का है। बटुक भैरव भगवान के 3 प्रकार से ध्यान किए जाते हैं: सात्विक स्वरूप का ध्यान, राजसिक स्वरूप का ध्यान और तामसिक स्वरूप का ध्यान। सात्विक स्वरूप के ध्यान करने से अकाल मृत्यु का नाश होता है, आयु की वृद्धि होती है, आरोग्य एवं भुक्ति मुक्ति की प्राप्ति होती है। उसी प्रकार से राजसिक स्वरूप के ध्यान करने से धर्म की वृद्धि होती है, अपने कामना और संकल्पों की पूर्ति होती है एवं धन धान्य की प्राप्ति होती है। और उसी प्रकार से बटुक भैरव के श्री तामसिक स्वरूप का ध्यान करने से शत्रु पीड़ा, शत्रु के द्वारा किए गए अनेक प्रकार के कृत्य, दोष एवं भूत प्रेत का आवेश और तद्जनित रोगों का नाश होता है। अतः श्रद्धा पूर्वक कामनाओं के अनुसार भैरव के भिन्न भिन्न स्वरूप का ध्यान करना चाहिए। आइए आरंभ करते हैं। अथ श्री बटुक भैरव ध्यानम्। वंदे बालं स्फटिक सदृशं कुण्डलोद्भासि वक्त्रं दिव्याकल्पैर्नवमणिमयैः किङ्किणीनूपुराद्यैः दीप्ताकारं विशदवदनं सुप्रसन्नं त्रिनेत्रे हस्ताब्जाभ्यां बटुकमनिशं शूलदण्डौ दधानम्। हस्ताब्जाभ्यां बटुकमनिशं शूलदण्डौ दधानम्। अथ राजसिक ध्यानम्। उद्यत भास्कर सन्निभं त्रिनयनं रक्तांगरागस्रजं स्मेरास्यं वरदं कपालमभयं शूलं दधानं करैः नीलग्रीवमुदारभूषणशतं शीतांशुचूडोज्ज्वलम् बन्धूकारुणवाससं भयहरं देवं सदा भावये, देवं सदा भावये। अथ तामसिक ध्यानम्। ध्यायेन्नीलाद्रिकान्तिं शशिसकलधरं मुण्डमालं महेशं दिग्वस्त्रं पिङ्गलाक्षं डमरुमथश्रेणीं खड्गशूलाभयानि नागं घण्टां कपालं करसरसिरुहैर्विभ्रतं भीमद्रष्टम् सर्पाकल्पं त्रिनेत्रं मणिमयविलसत् किङ्किणीनूपुराढ्यम्। सर्पाकल्पं त्रिनेत्रं मणिमयविलसत् किङ्किणीनूपुराढ्यम्। इति श्री बटुक भैरव ध्यानम्